दोस्तों नमस्कार। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम एमरोडिल एस सिरप के बारे में। जानेंगे इसका उपयोग किस प्रकार से किया जाता है, किन-किन समस्याओं में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके साइड इफ़ेक्ट और यूज करने का तरीका और भी बहुत कुछ जानकारी एमरोडिल एस सिरप के बारे में। तो आप वीडियो को पूरा देखिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। दोस्तों एमरोडिल एस सिरप एरिस्टो फार्मास्यूटिकल का एक बेस्ट प्रोडक्ट है जिसके अंदर एम्ब्रोक्सोल 15 mg पर 5 ml और साथ में साल्बुटामोल 1 mg पर 5 ml की स्ट्रेंथ में अवेलेबल होता है। दोस्तों एमरोडिल एस सिरप के यूज की बात करें तो इसका इस्तेमाल खांसी के इलाज में किया जाता है। दोस्तों एमरोडिल एस सिरप गाढ़े म्यूकस को पतला करने में मददगार होता है जिससे खांसी खत्म हो जाती है और सांस लेने में राहत मिलती है। इस सिरप के यूज से छाती में जकड़न, सांस लेने में तकलीफ, घबराहट और खांसी जैसे लक्षणों से राहत मिलती है। दोस्तों और भी एमरोडिल सिरप के यूज है, इसमें एमरोडिल एस सिरप ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकियल अस्थमा, एम्फाइसेमा और ब्रोंकाइल पल्मोनरी डिसऑर्डर्स वाली खांसी से राहत पहुंचाता है। इस प्रकार एमरोडिल एस सिरप बलगम वाली खांसी को ठीक करने की एक बेहतरीन दवा है। यदि खांसी के साथ सांस की प्रॉब्लम भी हो तो उसमें भी यह काम करता है, क्योंकि इसमें जो साल्बुटामोल ड्रग होता है वह सांस की प्रॉब्लम में महत्वपूर्ण होता है। दोस्तों अब एमरोडिल एस सिरप के डोज की बात करें तो एडल्ट के लिए इसका डोज 5 ml दिन में 3 बार ले सकते हैं। दोस्तों इसकी एक ख़ास बात यह है कि अगर खांसी एक हफ्ते से ज़्यादा दिन तक ठीक ना हो तो और साथ में बुखार हो, रेशेज, लगातार सिर दर्द हो तो एमरोडिल एस सिरप का सेवन आप बंद कर दें और डॉक्टर को अवश्य बताएं। दोस्तों अब आगे इसके साइड इफ़ेक्ट की बात कर लेते हैं। यदि एमरोडिल एस सिरप का इस्तेमाल करते हैं तो आपको इसमें से कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। सिर दर्द हो सकता है, दिल की धड़कन बढ़ जाना, पेट खराब होना, झटके लगना, ऐसी स्थिति हो सकती है। मांसपेशियों में क्रैम्प की समस्या इससे हो सकती है। एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है या बीपी बढ़ सकता है। इस प्रकार की समस्या हो तो आप डॉक्टर को बताएं और इसे लेना तुरंत बंद करें। दोस्तों अब जानते हैं कि एमरोडिल एस सिरप काम कैसे करता है। एमरोडिल एस सिरप दो दवाओं का मिश्रण है, एम्ब्रोक्सोल और साल्बुटामोल, जो खांसी से राहत देता है। एम्ब्रोक्सोल और साल्बुटामोल में एम्ब्रोक्सोल एक म्यूकोलेप्टिक एजेंट है जो कफ को पतला करने में मददगार होता है। साथ ही साल्बुटामोल की बात करें तो यहाँ एक ब्रोंकाइलेटर है जो आपके हवाई मार्ग में या जो सांस लेने में जो या फेफड़ों से जुड़े मांसपेशियों को आराम देता है और हवा के जो रास्ते का साइज जो है वो बढ़ा देता है। साथ में इसकी वजह से सांस लेना आसान हो जाता है। इस प्रकार गीली खांसी के लिए एमरोडिल एस एक बेहतरीन दवाई है। यदि कफ वाली खांसी चलती है तो इसमें और साथ में यदि सांस की प्रॉब्लम हो तो आप एमरोडिल एस सिरप का इस्तेमाल करके इससे राहत पा सकते हैं। तो दोस्तों ये थी जानकारी एमरोडिल एस सिरप के बारे में। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।